क्या आपने कभी सोचा है कि जब पानी पर बिजली गिरती है तो मछलियों का क्या हाल होता होगा? दरअसल जब भी बिजली गिरती है तो उसके पास मौजूद हवा का टेम्परेचर कभी कभार तो 28,000 डिग्री सेल्सियस तक भी पहुंच जाता है, यानी कि सन के सरफेस से 5 गुना ज्यादा गर्म। तो ये जाहिर सी बात है कि इसके आसपास रहने वाली मछलियां राख नहीं बल्कि भाप बन जाएंगी। मगर यहाँ एक ट्विस्ट है, क्योंकि जब भी बिजली पानी पर गिरती है तो वो ज्यादा अंदर तक नहीं जाती, बल्कि ज्यादातर पानी की सतह पर ही फैल जाती है। इसीलिए पानी के गहराई में रहने वाली मछलियों को कुछ भी नहीं होता, लेकिन सतह के पास रहने वाली मछलियां भस्म हो जाती हैं। और आपको डेली ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस में दिलचस्पी है तो हमारे साथ जुड़े रहिए।